यह गाय बिल्ली को अचानक धक्का देकर भाग जाती हुआ तभी उसे एक बेल उठाकर उसके बालों को काटने लगता है। तभी वहां उसकी मां आ जाती है। फिर उसकी मां उसे धमकाकर अपने पति को बुलाने जाती है और उसे सारी बातें बताकर अपने साथ ले जाती है। फिर शेर और बेल के बीच लड़ाई होने लगती है, लेकिन बेल उस शेर को हरा देता है। लेकिन फिर वह बेल को मारने के लिए बॉम्ब लगा देती है। यह बेल जैसे ही उस पर पैर रखता है, मारा जाता है। फिर बिल्ली उसके बालों को काटने लगती है और शेर उसे पकाकर खा जाता है। बिल्ली उसके बालों से शेर और अपने लिए अच्छे कपड़े सिलती है और दोनों खुश हो जाते हैं। बिल्ली के लिए प्लीज लाइक करें,